हेलो गाइस, हाजिर है एक नए लेसन के साथ। आज का जो टॉपिक है, आज की जो लेक्चर है वो सिर्फ इंग्लिश के स्टूडेंट्स के लिए नहीं बल्कि आपका ताल्लुक जिस भी सब्जेक्ट से हो, चाहे आपकी स्पेशलिटी जो है वो बायो में हो, फिज़िक्स में हो, केमिस्ट्री में हो, मैथ्स में हो, इकोनॉमिक्स में, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, मतलब जिस सब्जेक्ट में भी आपको इंग्लिश का सामना करना पड़े तो ये आपके लिए है, स्पेशली टीचर्स के लिए और हाई क्लासेस के जो स्टूडेंट्स हैं, जिस तरह इंटर के बाद या इंटर के स्टूडेंट, उनके लिए भी ये ज़रूरी है कि वो समझ ले और उनको ये दुश्वारी भी आ सकती है और बहुत से स्टूडेंट्स इस दुश्वारी या इस मसले को फेस भी कर रहे हैं। तो टाइटल देख ले, टाइटल हमने लिखा है सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड ऑफ सी। बहुत से स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज है। अगर कुछ कॉमन से वर्ड्स है वो तो उन्होंने स्टार्ट से क्या है सीखे है, तो वो तो उनको आते हैं, लेकिन रूल का उनको पता नहीं होता। कई दफ़ा फिर वो अगर नया वर्ड देख ले तो फिर वो कंफ्यूज हो जाते हैं। इस पर तो मैं फिर बाद में एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, लेकिन ये बैगनर की जो स्टूडेंट्स है अभी अभी जो सीख रहे हैं रूल्स इंग्लिश के, तो ये उनके लिए है। टाइटल जिस तरह हमने कहा है, द लेटर सी जो है, इनके दो तरह के प्रोनाउंसिएशन होते हैं, इनके साउंड दो तरह के होते हैं। एक साउंड इसका है सीन का, यानी अपना जो इनका साउंड है। उर्दू में हम इसे इस तरह लिखेंगे। जब भी ये लेटर सी जो है इस तरह का वॉइस या साउंड प्रोड्यूस करेगा किसी लेटर में, तो वह हम इसे सॉफ्ट साउंड कहेंगे। इंग्लिश में कुछ इस तरह कहें कि व्हेन एवर द लेटर सी गिव्स सीन साउंड या इट्स ओरिजिनल साउंड वी कॉल इट सॉफ्ट साउंड। तो ये जितने भी एग्जाम्पल है, सिटी है, साइकिल है, पेंसिल है, माइस है, सेंटर है और सेंचुरी है, ये सारे क्या है, ये सॉफ्ट साउंड है। इसमें ये लेटर सी जो है इसकी ये साउंड है। तो ये तो हो गए सॉफ्ट साउंड। अब आ जाते हैं हार्ड साउंड। सो व्हेन एवर द लेटर सी गिव्स क साउंड वी कॉल इट हार्ड साउंड। तो जब भी ये सी के यानी क का लफ्ज प्रोनाउंसिएशन या साउंड प्रोड्यूस करे तो उसे हम कहेंगे कि ये हार्ड साउंड है। तो ये कैप, कप, कप, कैप, कट, कोट, कट, के कप, कप, कोट एंड कट, ये सारे क्या है। यहाँ अगर आप देख ले तो सी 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 सारे आ गए हैं, लेकिन यहाँ इसकी प्रोनाउंसिएशन या इसकी साउंड जो है वो की साउंड है, तो इसे हम कहेंगे हार्ड साउंड। अच्छा, ये सॉफ्ट और हार्ड साउंड तो हमने सीख लिए। अब हमें किस तरह पता चलेगा कि इसकी जो वॉइस है साउंड जो है ये साउंड सॉफ्ट साउंड होगी या हार्ड साउंड होगी? तो इसके लिए ये देख ले, वेन एवर सी फॉलोड बाय द फॉलोइंग वॉवेल लेटर, जब भी किसी वर्ड में इन तीन लेटर जो है ये सी जो फॉलो हो जाए इस पर, यानी सी के बाद जब भी ये अल्फाज ये लेटर आएंगे तो उसकी क्या है, हम वॉइस या साउंड जो है सी की वो उन वर्ड्स में सॉफ्ट साउंड होगी। जिस तरह इस पर हम अप्लाई करते हैं, ये यहाँ सी फॉलोड है किस पर, आई पर, यहाँ हमने लिखा है ना, तो यहाँ इसकी वॉइस क्या है, सिटी है, सॉफ्ट साउंडेड है। यहाँ वाई है, ये देख लो वाई लिखा है हमने, तो सी के बाद वाई आ गया है, तो इसकी भी क्या है, साइकिल सॉफ्ट साउंड है। पेंसिल, सी के बाद आई आ गई है, तो इसकी भी साउंड क्या है, सॉफ्ट है। इसी तरह और भी है, ये जितनी माइस है, सेंटर है, सेंचुरी है, ये हमने देखे हैं। बाकी आप खुद भी ये रूल अप्लाई कर सकते हैं मुख्तलिफ वर्ड्स पर, कि जब भी सी के बाद ये तीन लेटर आएंगे तो वहाँ सी की जो साउंड है वो सॉफ्ट साउंड होगा, इस तरह का साउंड होगा। तो होप दैट कि आपको ये समझ आ गया होगा। फिर मैं कभी इस पर डिटेल वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये सी जो है ये कभी कभी छ, इसकी भी क्या है
वॉइस या साउंड दे देता है।